माशाल्लाह पहला शिकोर है, पहली शॉट है, एक कुल्लू इधर मुर्गा भी हैं अपने टॉपिक गए माशाल्लाह। भैया सब ठीक है ना? मेरा गए माशाल्लाह। उमर है मेरा दोस्त है नदीम, बढ़िया। मैं पहला ठग इन अक्कां दे भी बथेरे बैठे थे फिर मार साथ ए सुके आग ते बैठे ए आग भरिया पे ए इल्ला इल्ला तेरे ना बंदूक बांध ओए सामने देख आगू ओए मुंह तो सामने पहले बैठे ओ परा ना जमी ऐसी मार फायर बथेरे ए बांधे पे नहीं नीचे नहीं वो सुके आग तो भरिया पे सब बस कर ए मोबाइल दे नाल यो एक दिन और यार मैं मारना जा यार ना मैं तो चलो जा ना खड़ी यार जे नु प्रामी नु से पता नहीं आराम से बैठ जा खड़ी यार ओए ये बहुत बैठे ओ सलीमिया 200-300 तिलिया डिगना एक सुक्की किकर ते बैठा खेती या देखो ये तिलर गिरना शुरू हो गए हैं माशाल्लाह। दो एक फायर में देखते हैं कितने तिलर गिरते हैं। देखो माशाल्लाह काफ़ी सारे गिरना शुरू हो गए हैं। उठा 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 आज उठा। हाँ उठाता हूँ। ये जिंदा को पकड़ पानी में जाने दे। ये देखें सारे काबू वो सलीम में तो किकर से बड़े थे बहुत खड़े लूना दे पे पहले हलाल करो हलाल साथ वही कर रहे वो हलाल बाहर में वो बाहर में करो जा शायद कितना रखा रहेगा की याद करेंगे नहीं नहीं माँ यार से ज्यादा गिरने से मर लाने गिरे और दो ही टंगे पे दो नहीं गिरे बहुत ज्यादा नहीं हम काबू आएंगे मगर टाइम तू बंदूक देना दे फ्लैंक देने ना सोचा फ्लैंक शॉट नहीं मारे उड़ाना नहीं बैठा रहे सलीम हाथ ऊपर कर हेलो आई लव यू यार
और इन्हों को फेर के वाला है आए और मैं इकट्ठे कर आए पूरा झंडा उत्ते है ये लटके पे पूरा लाने लटके चलो मैं कार कुछ हैगा ये फड़ गया कार तो हैगा देख कार खाली खैर है बिस्मिल्लाह हम तो काबू आने के साले मगर टाइम मैं से इंतजार है बैठा के बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह उठा के रखिए रहते कितने हो गए क्लियर? एक गिने नहीं अभी यहाँ ज़ाया नहीं हो गया पर क्लियर उसकी वजह ये है पानी में गिरे उसे उठे खड़े जी कर दे दे अली अंदर हर तरफ आपको पानी ही पानी नज़र आ रहा होगा। ये सारा बारिश का पानी है और देखें आपके सामने हमने तकरीबन 5 से 6 किलो तिलर का शिकार कर लिया है और ये 5 से 6 किलो शिकार करने में हमें तकरीबन 4 राउंड हमारे लग चुके हैं अब तक। राउंड को हम लेकर आए थे तकरीबन 2 डब्बे। अभी हमने तकरीबन यहाँ पे 2 दिन और गुजारने हैं और खाने पीने में आपके सामने जो है मेरे हाथ में शाबर ये सिर्फ एक टाइम की खुराक है। सुबह भी इंशाल्लाह इससे आगे जाएंगे रोही में, वहाँ पर शिकार करेंगे।